आज हमारे साथ है 3 निंजा 1000, दो तो है हमारे पास BS6 और एक है BS4 जो कि है ब्लैक कलर में। तो आइए आज आपको साउंड सुनाते हैं तीनों का एक एक करके। एक में लगा हुआ है स्लिप ऑन एग्जॉस्ट, दूसरे में लगा हुआ है फुल सिस्टम बट वो स्टॉक एग्जॉस्ट के साथ है, और ये जो थर्ड वन है इसमें लगा हुआ है SC प्रोजेक्ट का फुल सिस्टम। तो सबसे पहले बात करते हैं हम इसकी। ये है 2020 एडिशन निंजा 1000 ब्लैक कलर में। बहुत सारी मॉडिफिकेशन है, इसका वीडियो आएगा बहुत जल्द। क्या इसमें क्या क्या चेंजेस किए हुए हैं, क्या क्या मॉडिफिकेशन किए हुए हैं, आइए सबसे पहले आपको इसकी साउंड सुनाते हैं। तो इसकी कुछ बेसिक सी साउंड है बिकॉज कैटालिटिक कन्वर्टर इसके साथ लगा हुआ है। तो एक बार इसको रेव करें तो ऐसी कुछ साउंड आती है।